for taking out some time for another Startup Grind session and a fireside chat. Startup Grind is an independent community of entrepreneurs powered by Google, and its chapters are in 120 countries and 500 cities. And having Abbottabad chapter among those 500 cities, we are really, really honored and thankful to Mr. Umar Farooq that he has brought this chapter and this opportunity for Abbottabad. Today, like, I have another honorable guest with me, Ms. Amna Sardar. She's educationist, ex-MPA, and the principal of Frontier Commerce College, College of Commerce and Business. Ms. Amna Sardar, like, I want you to introduce yourself in one line. How would you introduce yourself in one line to the audience? Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum. My name is Amna Sardar. I am a teacher, and once a teacher is always a teacher. I have suggested a topic for you, that is failures, fortune, and success. These are like few of the words that we heard in our career, in our lifetime. So I would like you to explain that how many times you have failed in your life. Failure is part of life. You can't deny this fact. To me, I didn't face any failure directly in my life, but sometimes you feel something is not there you want to. You want to do what you are going to do, or so there are some things which I felt I could not manage to do. So those are failures for me as well. I was ex-MPA, as you know. Yes. This time I was selected as I was nominated for National Assembly. But unfortunately, we lost. Could not manage because we have less seats in assembly. So this is not directly the failure. Yeah, we can define it in terms of. You asked me about my experience. So though I am not in assembly now, but still I am trying to serve my people. I am trying to serve my area. I am basically from Gujarat. My constituency is PK39. Okay. So I am from Gujarat, and I am doing for the welfare and for the well-being. That's it. Okay, fine. एक औरत होने के नाते, like, there are some restrictions on in the society के आपने politics में नहीं जाना, इस job domain में नहीं जाना, you don't have to do this. Like what I say to my, when I was a teacher, I used to say to my students, like, you have to do all that. These are my do's and these are my don'ts. But our do's and don'ts are decided by the society. So आप इसको किस तरह से explain करेंगे अपनी life में, आपने politics को choose किया, आप गई किस It is a fact that we are living in a patriarchal society. So we are facing so many hurdles from society, not from my immediate family or from my husband or anybody from my family, but society. Okay. Fortunately, I am very fortunate in this regard. My family is very cooperative. My family is very accommodating. मेरे हस्बैंड जो हैं जी, उनकी वजह से मेरा ख्याल है कि मैं आज यहाँ पे बैठी हूँ, और ये बहुत बड़ी बात होती है. और एक और चीज जो मैं यहाँ पे हजारे के लोगों के बारे में कहना चाहूंगी कि हमारे जो हजारा रीजन के लोग हैं, दे आर मतलब वेरी लिबरल, अपनी बेटियों को पढ़ा रहे हैं, उनको वो अगर आगे आ रही हैं तो उनको कोई ऐसा वो नहीं है. इवन दिल्ली के लोग, तो मैं जब आई एम द फर्स्ट female parliamentarian from the Riyadh. So it was an honor for me, obviously. और वहाँ के लोगों ने उसको जो honor दे दिया, दुख्तरे गलियाद एंड डॉक्टरे गलियाद और मतलब फखरे गलियाद, तो ये बहुत बड़ी बात है मेरे लिए, बहुत बड़ा honor है. तो इस चीज को अगर मैं कहूँ कि हमें hurdles का भी सामना करना पड़ता है, लेकिन अगर आप अपने काम के लिए passionate हैं, आपकी डेडिकेशन है तो और सेल्फ कॉन्फिडेंस है, तो मेरा ख्याल है यू कैन डू. सो आई कैन समराइज दिस एज कि हर कामयाब औरत के पीछे एक मर्द का हाथ होता है. हो सकता है.
I am trying to change the history and hopefully. And I really want to comment on this part. You said that thousands of people are very liberal. Yes, they are. But only in terms of education. If even I see myself, then I talk to my parents. If even if I say that I want to go for PhD to any country, they will be okay. Oh, yes, haan, haan, theek hai, chali jao. But if I say that I have a job, then they will say, oh, no, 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 no job. Yes, chale. फिर भी हमारे पेरेंट्स हमें कम से कम उन्होंने एजुकेट तो किया ये दिस इज द पॉइंट आई एम सेइंग कि एजुकेशन इज एक्सेप्टेबल इन आवर सोसाइटी बट नॉट जॉब्स बट इफ यू सी देयर आर मेनी गर्ल्स फ्रॉम हजारा नॉट गर्ल्स दे आर नाउ ग्रोन अप्स एंड दे आर ओल्ड लेडीज हु वर फ्रॉम दिस रीजन एंड दे सर्व देयर कम्युनिटी हाय सो वी आर फाइन दे आर डूइंग अ ग्रेट जॉब यस दे आर लाइक कमिंग बैक टू द टॉपिक्स फेलियर को हमने डिफाइन कर दिया कि समथिंग दैट मतलब हम करना चाहते हैं हम नहीं कर पाते हम उसको फेलियर देते हैं उस फेलियर को कोप करना कितना मुश्किल होता है सी फेलियर इज नॉट अ शेम वी टेक इट एज अ स्टिग्मा बट इट इज नॉट इट इज अ न्यू स्टार्ट इट इज अ न्यू बिगनिंग आप अब मैंने कहा कि मैं अगर असेंबली में नहीं आई सारे बड़े तैयार थे और आना था और बड़े मेरा नंबर भी फोन नंबर पे था तो काफी पॉजिटिव वो था बट नहीं हुआ तो उसमें भी कोई अल्लाह की रजा थी तो उसमें ये हुआ कि मैंने एक नया स्टार्ट लिया कि जो मैं सब जो मैं आवाज उठाती थी मेरी आदत थी कि जो कोई वाकया मेरे इलाके में होता मैं फौरी जोड़ के उसको असेंबली में फ्लोर पे उठाती अब मेरे पास फ्लोर नहीं था असेंबली फ्लोर नहीं था मैंने सोचा मैं क्या करूं तो अब मैं एडमिनिस्ट्रेशन के पीछे पड़ी होती मैंने मुख्तलिफ ग्रुप्स बनाए हैं जिसमें एक मतलब फोरम्स बनाए हैं एक यूथ का एवायो के नाम से इमर्जिंग यूथ ऑर्गेनाइजेशन जिसमें टैलेंटेड बच्चे मेरे साथ हैं और हम उनको भी फैसिलिटेट कर रहे हैं प्लस उनके साथ मिलकर हम और भी चीजें कर रहे हैं अभी हम बहुत इनिशियल स्टेजेस में हैं और हम काम कर रहे हैं इसी तरह खवातीन के लिए मैंने एक प्रोफेशनल खवातीन को जमा किया डॉक्टर्स हु आर सर्विंग डॉक्टर्स प्रोफेशनल लॉयर्स जो क्या कहते हैं कि आपके हेड मिस्ट्रेसेस हैं या एजुकेशन से रिलेटेड जो हैं वो लोग सारे तो हमने एक ग्रुप बनाया है और इसमें हमारे साथ पीडब्ल्यूडीज भी हैं पर्सन विद डिसेबिलिटीज भी हैं उनके स्कूल्स के जो हेड्स हैं वो भी हैं ट्रेनर्स भी हैं मॉडरेटर्स भी हैं तो इस तरह के जो एक बड़ी वर्सटैलिटी है बड़ी वर्सटाइल ग्रुप है और माशाल्लाह ये खवातीन मिलकर हम वेमेन एम्पावरमेंट पे काम कर रहे हैं कि हम जो क्रियात की या हजारे की रीजन में जो रूरल एरियाज की खवातीन है उनको हम कैसे एम्पावर कर सकते हैं तो ये हमारा मेन फोकस है जी खवातीन के लिए फॉर्चून की बात करते हैं किस्मत की बहुत सारे लोगों का ये एक बिलीफ होता है दैट फॉर्चून और द लक इज रिस्पॉन्सिबल फॉर व्हाट यू आर अचीविंग इन योर लाइफ कि आप फेल होते हैं तो वो भी आपकी किस्मत में है आप कामयाब होते हैं तो वो भी आपकी किस्मत में तो आप अपनी जिंदगी को देखते हुए क्या कमेंट करेंगे इसके ऊपर अल्हम्दुलिल्लाह आई एम वेरी पॉजिटिव हियर एंड आई एम वेरी ऑप्टिमिस्टिक पर्सन दो आई वाज नॉट बट माय हस्बैंड पुश्ड मी सो इट इज हिज मोटिवेशन एंड ही एनकरेज्ड मी यू कैन डू दिस एंड यू हैव टू डू दिस सो it's a trust and it's he always or we or and or my whole family has a trust in me so ek aur baat jo main kehna chahungi aapne kaha fortune or luck ya fate isko main thoda sa describe karna chahungi hazrat ali razi Allah taala anhu ki ek hadith se ek sahab ne unse pucha ki ji fortune kya hai muqaddar kya hai taqdeer kya hai to unhone farmaya aap apne ek tang upar kar lijiye unhone kaha कर ली उन्होंने कर ली तो उन्होंने कहा दूसरी कीजिए उन्होंने कहा ये मैं नहीं कर सकता उन्होंने कहा जहां तक आप मेहनत कर सकते हैं वहां तक कीजिए जहां से आप नहीं कर सकते जब आपका इख्तियार खत्म हो गया वहां पे आपकी तकदीर शुरू हो जाती है इसी तरह कुरान करीम में अल्लाह ताला फरमाते हैं कि मफहूम बयान करूंगी आयत का कि आप असबाब कीजिए मेहनत कीजिए प्रेपरेशन कीजिए तैयारी कीजिए तवक्कुल अल्लाह पे कीजिए तो अल्लाह आपके रास्ते खुद खोलता जाएगा तो डेडिकेशन सेल्फ कॉन्फिडेंस एंड देन अल्लाह की जात पे तो एतबार हमारा हर वक्त होता है तो ये चीज है डू यू बिलीव दिस कि फेलियर कैन लीड टू सक्सेस फेलियर इज द बेसिस ऑफ सक्सेस वाओ आई मस्ट से बिकॉज इफ आई एम फेल्ड
I restarted, I stood straight, and I tried what I wanted to do. How much time or how difficult it was to stand up again after a failure? It was very difficult. It was difficult. It was very difficult, but if you have a positive approach towards life, if you have an optimistic approach towards life, you can do it. Right? But if you देखिए बहुत से लोग अगर आप मैं मिसाल अच्छी नहीं दूंगी नफसियाती नुक्ता नजर से अगर हम देखें साइकोलॉजिकली इस चीज को देखें तो बहुत से लोग आपको जो पागलखाने में मिलते हैं वो कौन लोग होते हैं जो फेल्ड लोग होते हैं जो फेलियर होता है जिनका जिंदगी में और उन्होंने उस फेलियर को एक्सेप्ट नहीं किया होता और अल्टीमेटली वो डिप्रेशन का शिकार हो जाते हैं और आखिरी जो उनकी वो होती है वो डेस्टिनेशन में समझती वो पागलखाना होता है मुझे कहना नहीं चाहिए बट हमने जो रिसर्च की है कुछ उसमें ये निकला और जो ड्रग्स का शिकार होते हैं खवातीन हो या मर्द हो वो भी इसी वजह से ड्रग्स में जाते हैं क्योंकि उन्होंने अपनी जिंदगी में फेलियर देखा होता है तो एक ऑप्टिमिस्टिक और पॉजिटिव अप्रोच अपने बच्चों को हमें शुरू से देनी चाहिए अब मैं ये पूछूंगी कि कैन फेलियर मेक यू मोर स्ट्रॉन्गर यस स्ट्रॉन्गर को बनने के लिए क्या क्या करना चाहिए मतलब इफ आई फील लाइक मैं अगर अपने एग्जांपल दूं आपको आई हैड अ मिसहैप इन माय एमफिल स्टडीज 24 आवर्स आई वाज लेटिंग मीटिंग मेरी आंखें सुबह ऐसी हो गई थी कि आई कैन नॉट गो टू यूनिवर्सिटी तो मुझे छुट्टी करनी पड़ गई सो इट वाज क्वाइट डिफिकल्ट सो आप कुछ 4-5 पॉइंट्स हमें दें कि हाउ कैन आई मोटिवेट माय सेल्फ आफ्टर फेलियर देखिए एक तो फेलियर जब होता है तो वक्ती तौर पर इंसान दुखी भी होता है परेशान भी होता है मुझे अल्लाह ने एक कुव्वत कहूँ या एक सलाहियत दी है कि मैं हमेशा अपनी नेगेटिविटी को पॉजिटिविटी में चेंज करती हूँ और यही मेरा मैसेज होता है अपने स्टूडेंट्स के लिए कि अगर आपके मुझे गुस्सा आया है लेट्स सपोज तो मैं गुस्से में वो काम करती हूँ जिनमें ताकत सल्फ होती है फेलियर को हम कैसे अपनी उसमें लेके जा सकते हैं देखिए स्ट्रेंथ कैसे बना सकते हैं उसके लिए मैं अगेन यही बात करूंगी कि अपनी जात पे भरोसा बहुत जरूरी है अगर आपने अपनी जात पर भरोसा खो दिया If you lose your self-confidence, then there is nothing. आपने अपनी आप समझा कि आपने कहा कि मैं नहीं कर सकता No, I can't do this. ये जुमला आपको मार देगा और हमारी सोसाइटी में मुझे एक पोएम बड़ी पसंद है फर्स्ट ईयर की या सेकेंड ईयर की पोएम है इट कुड नॉट बी डन यानी अभी पहले ही कह दिया जाए और ये तो हो ही नहीं जी ये हो ही नहीं सकता और तुसी ये कर रहे हो ये तो नहीं जी हो तो दिस इज रॉन्ग टेक इट पॉजिटिव Yes, I can do it. तो मेरे लिए फेलियर इज अ चैलेंज मैंने इसको एज अ चैलेंज लिया थोड़ा सा दुख हुआ उस दुख को मैंने पोएट्री में निकाला मैंने आर्टिकल्स लिखने शुरू कर दिए और मैंने अपनी जितनी पॉजिटिविटी थी नेगेटिविटी थी उसको पॉजिटिविटी में तब्दील कर दिया और लोगों को जमा किया हालांकि मेरा कोई जाती मुहाल इसमें नहीं वाबस्ता बट मेरी कोशिश है कि हम अगर मैं कुछ अकेला करना चाह रही थी तो वन मैन शो नहीं हो सकता उसके लिए आपको टीम की जरूरत होती है एक अच्छी टीम की जरूरत होती है और अल्हम्दुलिल्लाह मेरे पास इस वक्त जो तीन फॉर्म्स हैं तीनों में बहुत बेहतरीन लोग मेरे साथ हैं बहुत ही कोऑपरेटिव तो इंशाल्लाह वो फॉर द बेस्ट तो डेडिकेशन सेल्फ कॉन्फिडेंस हार्ड वर्क कमिटमेंट एंड ट्रस्ट इन गॉड डेफिनेटली वी हैव सो नेवर डिसअपॉइंट एंड डोंट क्विट नेवर क्विट ओके क्विट करने की बात आती है या फेलियर को कोप करने की बात आती है यू ऑलवेज नीड अ डायरेक्शन लाइक बीइंग एन एजुकेशनिस्ट आपसे ये सवाल पूछेंगे हमारे बच्चों को कोई डायरेक्शन नहीं होती करियर के एक्जेक्टली सो अब हाउ कैन मतलब अ पर्सन डिटरमिन इट्स वे फॉरवर्ड टू द करियर असल में मसला ये है सदर के हमारे ऊपर इम्पोज कर दी जाती है चीजें लाइक पेरेंट्स Yes. The parents sometimes create hurdles in the ways of our children. What they want to do, हम उसमें कहते हैं नहीं नहीं बेटा ये आपकी फील्ड नहीं है ये हालांकि बच्चे को आप उसकी फील्ड में जाने दीजिए
मेरे बेटे ने कहा कि मैं मुझे कंप्यूटर्स में इंटरेस्ट नहीं है, मैं कंप्यूटर साइंसेस कर रहा था. तो मैंने कहा किस में? उसने कहा मुझे एनवायरमेंटल साइंस में है. मैंने कहा ओके आप जाइए अपने अपना पढ़िए. तो ये इसी तरह बेटी का था, उसने कहा मैंने साइंस नहीं पढ़नी, मैंने आर्ट्स पढ़नी है. हमने कहा पढ़े और माशाल्लाह शी टॉप थे और उसने वहां पे गोल्ड मेडल लिया. तो ये मतलब ये चीजें अगर मैं शेयर नहीं करूंगी ये चीज कि मैंने अपने बच्चों को फ्री विल दी, फ्री हैंड दिया. इसी तरीके से मैं उस्ताद हूँ. हमारे यहाँ करियर काउंसलर्स नहीं है. आप बाहर की यूनिवर्सिटीज में और इंस्टीट्यूशंस में देखें, वहां पे हर जगह करियर काउंसलर्स बैठे हुए हैं. वो आपको बताते हैं कि बेटा यू आर वीक इन दिस सब्जेक्ट एंड यू आर गुड इन दिस सब्जेक्ट एंड कंटिन्यू विद दिस. तो हमारे यहाँ अनफॉर्चुनेटली ऐसा नहीं है. मैं कम अज कम अपने बच्चों की अपने स्टूडेंट्स की करियर काउंसलिंग करती हूँ. जैसे अगर मेरे कॉमर्स का कॉलेज है, हमारा कॉमर्स और बिजनेस की एजुकेशन है, लेकिन एक बच्चे को मैं देखती हूँ कि वो आर्ट्स का है और लिटरेचर का है और मैं अंग्रेजी की उस्ताद हूँ, तो वो कैसे लिखता है, उसकी जो लिखाई है, उसकी जो नसर है, उससे मुझे पता चल जाता है. उसका जो प्रोज लिखा हुआ है कि भाई ये तो इज नॉट फॉर कॉमर्स, ये तो लिटरेचर का बंद है. तो उसको मैं मशवरा देती हूँ कि आप लिटरेचर में, भले वो मेरे कॉलेज से छोड़ के चला जाएगा या चली जाएगी, बट आप दूसरे, ये आपके पास अमानत है. किसी को अच्छा मशवरा देना भी एक अमानत है. ये हमारे हदीस के मुताबिक है कि ये अमानत है. हाउ डिफिकल्ट इट वाज टू गिव मशवरा टू समवन, रियली इट्स वेरी डिफिकल्ट टू मशवरा टू समवन, स्पेशली टू होम यू आर, जिसके ऊपर आप डिपेंड कर रहे हैं. मतलब वो आपकी इनकम के जनरेशन का बायस बन रहा है, बट उसको भी आप कह रहे हैं नहीं यू कैन गो एंड यू ज्वाइन योर फील्ड व्हाटएवर यू लाइक. तो मशवरा अच्छा. दूसरा सवाल ये था, हम बात करें करियर काउंसलिंग की, अपनी डायरेक्शन खुद चूज करने की. जी. सो अगर कोई भी इंसान अपनी डायरेक्शन खुद चूज करता है तो इज इट इजियर फॉर हिम और हर कि वो फेलियर को आसानी से एक्सेप्ट कर ले? तब ज्यादा मुश्किल हो जाता है. क्यों? क्यों? क्योंकि फिर लोगों के सामने भी तो सुनने पड़ते हैं. लोगों की आपको सार्केस्टिंग रिमार्क्स देखा, हमने तो कहा था ये मत करो, ये मत करो, बट तुम ना भी करते हैं और आपने मेरी नहीं सुनी. आपके साथ हुआ कभी? नॉट रियली. किसी स्टेज पे नहीं. एफएससी मैंने जब किया था तो मैं आई वाज नॉट साइंस पर्सन, मतलब मुझे साइंस से इतना ज्यादा नहीं था. मैं लिटरेचर लिटरेरी बनता थी, लेकिन मामा पापा ने वो एफएससी के बाद ब्याह भी दिया तो इसलिए ज्यादा गिला शिकवा करने का मौका नहीं मिला. लेकिन वो मुझे खुद से था कि मुझे साइंस नहीं लेनी चाहिए थी, मुझे आर्ट्स लेनी चाहिए थी. लेकिन उस वक्त मैं बड़ी बेइज्जती लगती थी आर्ट्स लेनी, तो एफएससी करना है. जी हाँ, एफएससी करना है, तो इसलिए वो कर लिया. बट बाद में जब मैंने किया तो मैंने लिटरेचर लिया. मेरा इंग्लिश लिटरेचर मेरा सब्जेक्ट और हिस्ट्री, ये मेरे सब्जेक्ट्स हैं. प्लस अभी मैंने रिसेंटली जेंडर एंड वुमेन स्टडीज में एमएस की. इंशाल्लाह रिजल्ट आने वाले अभी रिसेंटली, अलोंग विद माय पॉलिटिकल एक्टिविटीज. जी. Being a mother, being a wife, I hope your parents are like being a daughter. और साथ में अपना profession, मुश्किल लगता है चीजों को manage करना? मुश्किल वहां पे होगा सहज जहाँ पे लोग cooperative ना हो, वहां पे बहुत मुश्किल है. अल्हम्दुलिल्लाह, life is not ideal ना. Sometimes this thing happens. My mother is not a working woman. But sometimes she has to go out, तो मुझे गुस्सा आ जाता है कि मैं घर जाऊँ तो I want you at home. जी. तो ये situations को cope करना, कभी मैंने गुस्सा दिया हो कि मैं घर आया हूँ आप नहीं है. नहीं, मतलब उनकी वजह से मुझे घर से बाहर रहना पड़ता है. वो कहते हैं यू हैव टू गो, यू हैव टू डू योर जॉब सिंसियरली एंड ऑनेस्टली. और मैं कभी डंडी मारने की कोशिश करती हूँ, नहीं इस सेमिनार में नहीं जाती इसमें. और इसे देखिए, ये आपके लिए ऑनर की बात है. आपको इतने लोगों में से 124 आपके मेहमान है, 124 मेहमान में से आपको बुलाया गया ना, तो इट इज एन ऑनर फॉर यू. तो इसलिए मेरी वो एक्टिविटीज बहुत ज्यादा थी. और मेरा लेजिस्लेशन पे चूंकि बहुत काम था, तो लेजिस्लेटिव बिजनेस की वजह से मुझे बहुत ऑर्गेनाइजेशंस वगैरह अभी भी, मतलब स्टिल मैं उन लोगों के साथ काम कर रही हूँ एज अ मॉडरेटर और एज अ ट्रेनर समटाइम्स. माय नेक्स्ट क्वेश्चन, कि मैं अपनी लक को इम्प्रूव कर सकती हूँ क्या? अगर हम कहते हैं कि मेरी सक्सेस और फेलियर जो है वो मेरी लक की वजह से है, so what is the alternative path? How can I like show to the public के हमारी जो भी luck है, हम मैंने इसको इस तरीके से improve किया? देखिए, अल्लाह ताला किसी की मेहनत को जाया नहीं करता. किसी भी जगह आपने की हो, आपने 25 साल पहले की थी, तो कभी ना कभी अल्लाह उसका रिवॉर्ड जरूर देगा आपको.
ये सोचना कि मुझे रिवॉर्ड, देखिए हम हमेशा रिवॉर्ड के लिए ही क्यों करते हैं, समटाइम हम अपनी सेटिस्फेक्शन के लिए भी तो कुछ कर रहे होते हैं। मैं जो कुछ कर रही हूँ ना, मुझे रिवॉर्ड नहीं चाहिए, ना मुझे अपनी किसी पार्टी से रिवॉर्ड चाहिए, ना मुझे लोगों से रिवॉर्ड चाहिए, दिस इज फॉर माई सेटिस्फेक्शन। मैं क्या कर रही हूँ, क्या मैं इस जिंदगी में दुनिया में आई हूँ तो क्या मैं लोगों को सर्व कर रही हूँ? जब अल्लाह ताला आपको कह रहा है कि मा खलकतुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियाबुदूनी, कि मैंने जिन्नो इंस को बनाया सिर्फ इसलिए कि वो अल्लाह की इबादत करें, तो रिज़्क हलाल भी इबादत है और अपने घर वालों की खिदमत भी इबादत है, अपनी कम्युनिटी की खिदमत भी इबादत है। तो ये मुझे अल्लाह ने अगर ये मौका दिया है इबादत करने का, तो मुझे इस पर शुक्र अदा करना चाहिए अल्लाह का। Sitting at the platform of startup brand, हम यहाँ एक entrepreneurship की community को motivate करते हैं basically, तो उनके लिए आप क्या बताएंगे कि how can an entrepreneur, क्योंकि entrepreneur जिंदगी बहुत मुश्किल होती है, मुश्किल बड़े risk और hurdles बहुत ज़्यादा होते हैं, so how can they go forward, उनके लिए कोई message that how can they go their failures? Again, dedication, मतलब never quit, छोड़िए मत किसी चीज़ को, पकड़े रखिए, नहीं निकल रहा हाथ से फिर पकड़िए, फिर पकड़िए, ट्राई ट्राई अगेन। अब नेपोलियन बोनापार्ट को आप देखें कि उसने वो चोटी से सीखा कि चोटी में बार बार गिरी और फिर गई और अपनी डेस्टिनेशन पे पहुंच गई, उसने भी आखिरी हमला किया, हो गया। महमूद गजनवी ने 17 हमले किए, 17वें जाके कामयाब हुआ सोमनाथ के मंदिर पे। आपके मैकडोनल्ड साहब जो है तो वो कितने फेलियर्स उन्होंने देखे और कहां से वो कचरा जमा करके उन्होंने बनाना शुरू किया, उससे क्या बन गया, वो जंक फूड के तौर पे आपके पास क्या से क्या आ गया। आइंस्टाइन को देखिए, ही वाज डफर, उनको डफर कहा जाता था, और जब वो आए तो उन्होंने दुनिया ही बदला दी। बहुत सारी मिसालें हैं, तो हमें उन मिसालों से सबक सीखना चाहिए। तो उसमें मैं यही कह रही थी कि एक तो सिर्फ मुझे अपने ऊपर अपनी जात पे एतमाद होना चाहिए, वो बहुत जरूरी है। खुदी का जो हमें सबक दिया है इकबाल ने, वो खुदी भी ठीक है, वो भी आपकी ओनली सेल्फ सेंटर्ड ना हो जाए, आप इगोइस्टिक ना हो जाए, खुदी पे सिर्फ कायम रहे, और सेल्फ कॉन्फिडेंस, अगेन डेडिकेशन, फिर हार्डवर्क, आपको हार्डवर्क विल पे यू बैक, डेडिकेशन विल पे यू बैक, आपको कभी ना कभी जिंदगी में ये चीजें पे बैक करेंगी। मैंने जिंदगी में बड़ा स्ट्रगल उसका नहीं, मैंने मेरे बच्चे, जब मैंने बताया कि मेरी एफएससी में शादी हुई, तो 10 साल के बाद इनको स्कूल भेजने के बाद मैंने अपनी पढ़ाई स्टार्ट की, साथ मैंने फिर कॉलेज शुरू किया, मैंने अलहुदा से कुरान तर्जमा तफसीर का वो किया, यानी अल्लाह ने वो एक सिलसिला जारी रखा। स्टिल मैं पढ़ रही हूँ, 2005 से मेरा ख्याल है ऑनवर्ड्स में पढ़ रही हूँ, तो ये स्टिल, तो अभी भी मेरा इरादा था, मैं लॉ करने के लिए कोशिश कर रही थी, तो मेरे बच्चों ने मुझे डांट दिया कि बस कलस हो गए, तो मैं चाह रही थी कि मुझे जरा लेजिस्लेटिव बिजनेस में मजीद उसमें मुझे मिल जाएगी, लेकिन इंशाल्लाह मैं सुना है कुछ डिप्लोमास हैं, तो वो मैं अब कर रही हूँ इंशाल्लाह। बेस्ट ऑफ लक फॉर दैट। थैंक यू। जब एंटरप्रेन्योरशिप के ऊपर हम बात करें, ये वही चीज़ कि हमारा कल्चर, हमारी सोसाइटी जो है वो चीज़ों को बहुत ज्यादा मतलब रिस्ट्रिक्ट कर रही होगी कि खवातीन को इस चीज में जाना चाहिए, इस चीज पे नहीं जाना चाहिए, तो आपने पॉलिटिक्स रिस्की थी, तो आप जरा खवातीन को मैसेज देंगे उनको अपनी ख्वाहिशात कैसे पूरी करें? अगेन वही चीज़ हाउ टू डू ऑल दैट। देखिए समटाइम्स मैं थोड़ा सा आपको बताऊंगी, आपका एक क्वेश्चन भी मैं देख रही थी, उसमें था चॉइस और चांस की बात थी। यस, तो मेरा एक डिक्लेरेशन था जब मैं एफएससी में थी, चॉइस नॉट चांस डिटरमिन्स डेस्टिनी, तो मैं इसके ऑपोजिट मतलब इसके उस पर बोली थी, तो एक था चांस नॉट चॉइस डिटरमिन्स डेस्टिनी, तो उस पर मुझे सेकेंड प्राइज भी मिला था। तो उसमें यह था कि आपको, मैं बाय चांस आई हूँ, दिस इज नॉट माय चॉइस, मैं बाय चॉइस पॉलिटिक्स में नहीं आई, लेकिन मैं बाय चांस आई हूँ, और उसमें आने के बाद मैंने ये नहीं किया कि मैं हाथ पे हाथ धर के बैठ गई। अब जब लोगों ने और पार्टी ने मुझ पे एतमाद किया, तो मैंने पूरी कोशिश की अपना बेस्ट देने की, और अल्हम्दुलिल्लाह काफी हद तक लोग मुतमईन हैं, काफी हद तक। डू यू रिकमेंड, आई मेक
politics as a choice for a woman? Because male-dominated society may matlab survive karna bahut mushkil hota hai. Dekhi, it's up to you. It's up to you. Hamare paas doctors bhi baithe hain. They can also like ask you some questions later on. It's up to you, Sahar. You are working with many people. Yes. In this male-dominating society, sometimes you have to go late in night or evening. Yes. You are facing. Yes. So you are facing the same things what we face, but it is a prestigious job. Yes. It is. MP was or MNA is the seat that is considered very prestigious and respectable in our society. But how you make it easy or difficult for you? मतलब आप कैसे उसको या तो अपने लिए आसान बनाएंगे या मुश्किल बनाएंगे? It's up to you. Because your attitude determines it. आपको मैं एक और बात कहना चाहूंगी. People usually say, politics is a dirty game. Oh, yes. So I'm thinking, no, it's the dirtiest game. Oh. It is, but it depends upon you. How you are surviving in that mess, I must say. आप कैसे उस mess में survive कर रहे हैं? असल बात ये है. Keeping yourself clean. And yes. You want to venture this is very difficult. आप कोई सी भी खातून को ले लें जो घर से निकली है, जब वो सुबह आके बस स्टॉप पे खड़ी होती है ना, वहां से उस पर हरासमेंट शुरू हो जाती है. उसको ढूंढना शुरू किया जाता है. वो आपके हरासमेंट के बिल में है कि अगर 30 सेकंड से ज्यादा आपको कोई ढूंढेगा तो उस पर सजा लागू हो जाएगी या लड़के जाए जेल में रखना. आप उस पर FIR में पा सकते हैं. बिल्कुल. पीपल डोंट नो दिस. तो ये जेल में रखिएगा. सामना भी आज इन्होंने इस प्लेटफॉर्म पे ये बात की है कि 30 सेकंड कम अज कम उससे ज्यादा कोशिश करें कंसेंट्रेट ना जाए. तो करें नहीं तो आपके ऊपर लड़कियां इतनी बार शौर हो गई हैं कि वो आपके पर्चा आराम से काट सकती हैं. तो और भी मैं कुछ ऐसी टिप्स जरूर आपको दूंगी. हाँ, हरासमेंट पे बात हुई. रियली वांट टू शेयर टू थ्री मोर टिप्स. लाइक आई वाज लाइक इनवाइटेड एज अ गेस्ट स्पीकर समवेयर, तो मैंने भी वहाँ पे यही बात की. मुझे अपने ऑफिस में कोई प्रॉब्लम नहीं. ठीक है. मुझे अपने घर में कोई प्रॉब्लम नहीं, लेकिन मैं वो रास्ता जो मैं अपने घर से निकलती हूँ और ऑफिस आती हूँ, इज लाइक चैलेंजिंग. It's terrible. हाँ, so it's terrible thing. So there was the सूरज जी asked me कि आप हमें बताएं how to cope. So आज मैं ये सवाल आपसे पूछूं. देखिए, मुझे लोग कहते हैं कि जी हम सुजुकियों में जाते हैं. हाँ. तो सुजुकी वालों ने वो फ्रेंड फ्रेंड सीट पे बैठती हूँ कभी मैं ट्रेवल करूँ. अब तो मैं जरूर भी करती हूँ कि मैं लोगों की शिकायत की वजह से, तो वो यूजली के जी वो हैंडल उतारा हुआ होता है और फिर वो खुद खोल रहे होते हैं या कुछ इस तरह से कि अंदर वाला तोड़ा हुआ होता है और वो खुद को. अब लड़कियों को ये चाहिए पहले तो वो कोशिश ही करें. अच्छा, इसके साथ मैं एक और चीज रिलेट करूंगी, जरा मैं बाद में इसको. अब लड़कियों को ये कोशिश करना चाहिए उसको वही स्टॉप करें. मुझे डर चाहते हैं. मुझे स्टूडेंट्स ने ये बात की तो मुझे बहुत तकलीफ हुई इस बात की. मैंने कहा बस आप लोग फ्रंट सीट पे बैठना छोड़ दें, यही हो सकता है. बट अगर आप पीछे बैठते हो फिर भी आपके साथ वही कहीं ना कहीं ऐसे हो रहा होता है. तो मुझे ये कहना है बच्चों से कि डरिए मत, बताइए, बोलिए. ठीक है, चीख के ना बोलिए, किसी को थप्पड़ ना मारिए, वो भी एक गलत आपका आपके करेक्टर के ऊपर करेक्टर असैसिनेशन शुरू हो जाती है. वो जी ये तो है ही ऐसी, ऐसी लड़की होगी, वो भी ना कीजिए. बट थोड़ा सा लाउड आप जरूर हो. ये नहीं कि लोगों की अटेंशन. हाँ, टोन अपनी, अपना एक मिजाज ऐसा रखिए और अपना जो आपका एक हुलिया है, आपकी जो आउटलुक है, वो कम अज कम इतनी अच्छे से होनी चाहिए, इतनी डिसेंट होनी चाहिए कि लोग आपको उससे भी हरास करते हैं समटाइम्स. हमारे एक मैं शेयर करना चाहूंगी, एक खातून कुलीग थी, तो उन्होंने बताया कि जी मुझे फलां साहब ने डार्लिंग और पता नहीं डीलर और इसके समथिंग, क्योंकि वो जरा बोल्ड ड्रेसिंग करती थी. तो फिर वो जो बोल्ड ड्रेसिंग करते हैं तो उसके ऊपर फिर उनको इस किस्म के फेस करने पड़ते हैं. मैंने कहा हमें तो 5 साल में आज तक अल्लाह का शुक्र है किसी ने ऐसी कोई बात नहीं की, ना किसी ने हिम्मत की. तो ये हालांकि वो बड़ी अच्छी खातून है, बट